बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपको बताऊंगा कि 5 मरला घर की स्लैब या लेंटर आरसीसी डालने के लिए आपका टोटल कितना ख़र्चा होगा, आपका कितने का मटेरियल लगेगा, लेबर कितनी होगी, शटरिंग, मिक्सर मशीन और लिफ्ट का वगैरह का कितना ख़र्चा होगा। तो मेरी वीडियो को गौर से देखें और मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको पूरी मालूमात मिल सके। सबसे पहले मैं आपको इसका एरिया बता देता हूँ कि 5 मरले के प्लाट का एरिया 225 के हिसाब से अगर मरला हो तो वो 1125 मुरबा फिट बनता है। तो मैंने इसमें से 80 मुरबा फिट निकाल दिए, यानी कि 80 फिट निकाल दिए हैं ताकि आपने कोई भी ओटीसी या स्लैब में पंक्चर देना हो तो उस लिए मैंने उसके लिए 80 मुरबा फिट निकाल दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पे है सरिया स्टील। ये तकरीबन आपका 1300 से 1400 किलोग्राम सरिया लगेगा और तकरीबन 115 से 125 रुपए के दरमियान ये फ़ी किलो मिलता है। तो 120 के हिसाब से ये तकरीबन 1,68,000 रुपये का बनता है। नंबर 2 पे है सीमेंट। सीमेंट आपका 80 से 85 बैग सीमेंट के इस्तेमाल होंगे और 450 रुपये के आसपास इसका रेट है। तो 450 रुपये के हिसाब से ये आपकी अमाउंट बनती है 38,250 रुपये। नंबर 3 पे है रेत। रेत आपकी लगेगी 250 से 350 मुकाब फिट। ये तकरीबन एक ट्राली बनती है। कुछ बंदे ये भी कहते हैं कि ट्राली में बताया करें। तो ये आपने मोटी रेत डालनी है। मोटी रेत जो है वो 35 से 40 रुपये फ़ी क्यूबिक फिट मिलती है। तो ये रेत के आपके बनेंगे 10,500 रुपये। नंबर 4 पे है बजरी क्रश। ये आपकी लगेगी 400 से 425 मुकाब फिट और ये भी तकरीबन एक ट्राली से ऊपर बनती है थोड़ी सी। तो ये 65 रुपये से 80 रुपये के दरमियान ये मिलती है। तो एवरेज 70 रुपये के हिसाब से ये आपकी बनती है 29,750 रुपये की। नंबर 5 पे आ जाती है बाइंडिंग वायर। सरिया बांधने के लिए जो तार इस्तेमाल करते हैं, ये आपकी 10 किलो तकरीबन लग जाएगी और 150 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से ये आपकी अमाउंट बनती है 1500 रुपये। तो इस तरह आपका टोटल मटेरियल जो कास्ट है वो बन जाती है 2,50,000 के आसपास। अब बात करते हैं शटरिंग की। शटरिंग 2 तरह की होती है, लकड़ी के फटों वाली शटरिंग और स्टील प्लेटों वाली शटरिंग। तो मैं तो कहूँगा कि आप स्टील प्लेट वाली शटरिंग इस्तेमाल करें क्योंकि उस के लगाने से छत की जो सतह है वो साफ़ निकलती है। तो इसका रेट जो है फ़ी फुट तकरीबन 35 से 45 रुपये के दरमियान जो है वो होता है। तो मुख्तलिफ़ एरिया में मुख्तलिफ़ रेट होते हैं। तो ये आपके पैसे तकरीबन 40,000 से 45,000 रुपये शटरिंग के लगेंगे क्योंकि आपका जो एरिया है वो 1,045 मुरबा फिट है। जो भी रेट हो आप उसको मल्टीप्लाई कर दें तो तकरीबन 45,000 रुपये तक इसकी अमाउंट बनेगी। स्टील फिक्सर, स्टील फिक्सिंग लोहार जो सरिया बांधने के लिए आपसे पैसे लेगा वो तकरीबन 5,000 रुपये लेगा। अब बात आती है मिक्सर मशीन, लिफ्ट और भराई वाली लेबर मज़दूर, वो उनके तकरीबन 15,000 रुपये छत भरने के लिए वो लेंगे। तो ये अगर सारे अब हम टोटल करें तो जो हमारी मटेरियल कास्ट है वो 2,50,000 रुपये, शटरिंग के 45,000 रुपये, स्टील फिक्सर के 5,000 रुपये और भराई वाली लेबर, लिफ्ट और मिक्सर मशीन के 15,000 रुपये। तो इनको टोटल करें तो ये तकरीबन 3,15,000 रुपये बनते हैं। अब 3,15,000 भी बन सकते हैं और 5-10,000 इससे ऊपर भी हो सकते हैं और नीचे भी हो सकते हैं क्योंकि मुख्तलिफ़ एरियाज़ में मुख्तलिफ़ रेट होते हैं। तो समझ लें कि 3,10,000 से 3,25,000 के दरमियान आपकी जो है वो स्लैब 5 मरला की वो आप डाल सकेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट भी किए थे और ये मेरी लिस्ट में भी ये टॉपिक था तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज़।